नमस्कार गाइस की खबर आपनलोकर आहा कर सकलो ভালে গুখলে আছে মই মোর ইউটিউব চ্যানেল নিউ ড্রিম ব্লগলে আপনালোকক স্বাগতম জানাইছো গাইস আজি অঙ্গনবাদী কর্মী হয়কা মিনি কর্মী সকল দরমা বৃদ্ধির ক্ষেত্রে মই কিছুমান গুরুত্বপূর্ণ কথা আর কিছুমান গুরুত্বপূর্ণ ভিডিও আপনালোকৰ মাজত শেয়ার কৰিবলৈ ওলাইছো আপনালোকে ভিডিওটো স্কিপ নকৰাকৈ হেখলৈকে চাই থাকো আপনালোকে আগৰ ভিডিওবিলাকত দেখিছে ভিডিওটো নুচোৱাকৈ আপনালোকে যাতা কমেন্ট কৰি আছে আপনালোকে যাতা কমেন্ট কৰিব কৰাৰ আগত আপনালোকে ভিডিওবোৰ চাই থাকিব এই ভিডিওবোৰ মই দেখুৱাইছো অসমৰ কিছুমান বাহিৰৰ দেখুৱাইছে যিহেতু অংগনবাদী সমস্যাটো অকল অসমতে হৈ থকা নাই এতিয়া সমগ্র ভাৰতবৰ্ষৰে ৰাজ্যসমূহত অংগনবাদী কৰ্মী সহায়কসকলে মানে ধৰ্ণা প্ৰতিবাদ আৰম্ভ কৰিছে তেওঁলোকক যিহেতু বাজেটত কোনো ধৰণৰ টকা পইচা চৰকাৰে মানে তেওঁলোকৰ ওচৰত দাখিল নকৰিলে গতিকে তেওঁলোকে ধৰ্ণা প্ৰতিবাদ আৰম্ভ কৰিছে আৰু এই অংগনবাদী কৰ্মী সহায়কসকলৰ বিভিন্ন ৰাজ্যত বিভিন্ন ধৰণৰ মানে দৰমহাৰ গাঁথনি বেলেগ বেলেগ কিছুমান ৰাজ্যত আকৌ চেণ্ট্ৰেলৰ পৰা পইচাটো যিহেতু আহে কিন্তু ৰাজ্য চৰকাৰেও আকৌ তেওঁলোকক এক্সট্ৰা কৰি অকণমান পইচা দিয়ে আকৌ লগ লাগি তেওঁলোকৰ 10-12 হাজাৰ টকাৰ মাহিলী মাননি হৈ গৈছে কিন্তু অসমত আকৌ অকল এটা জেগাৰ পৰাই পইচাটো আহে যিহেতু সেয়ে অসমত অকণমান দৰমহাটো কম 6,000-ৰ পৰা 6,500 এইখিনি টকাৰ ভিতৰত দৰমহা পইচা পাই আছে গতিকে আপোনালোকেতো গমেই পায় এই সদনত বিৰোধী পক্ষৰ বিধায়ক মন্ত্ৰী MLAবিলাকে কেনেধৰণে মাত মাতি আছে কিন্তু শাসকীয় পক্ষ BJP দলৰ মানে নেতাসকলে এই বস্তুটো মান্তি হোৱা নাই কাৰণে দৰমহাটো তেওঁলোকৰ বৃদ্ধি হোৱা নাই গতিকে বস্তুটো অকণমান ৰাজনীতিৰ ফালেও গৈছে সেই ভিডিঅ'ত ইয়াতে এখন আপোনালোকে যাতা কমেণ্ট আপোনালোকে ভিডিঅ'বিলাক নচোৱাকৈ যাতা কমেণ্ট কৰি লাভ নাই এই অংগনবাদী ভিডিঅ'বিলাক অকল অসমৰে নহয় বাহিৰৰো ভিডিঅ' মই আপোনালোকৰ মাজত দাঙি ধৰিছোঁ গতিকে ভিডিঅ'টো স্কিপ নকৰাকৈ শেষলৈকে চাব আজিৰ ভিডিঅ'টো এনেকুৱা বহুত গুৰুত্বপূৰ্ণ হয় এই দৰমহা বৃদ্ধিৰ ক্ষেত্ৰত গতিকে আপোনালোকে আজিৰ ভিডিঅ'টো শেষলৈকে চাই কিনে আপোনালোকে কমেণ্ট কৰি জনাব এই ভিডিঅ'বিলাক মোৰ কোনো ধৰণৰ মিছা বাতৰি নহয় সকলোবিলাক সঁচা বাতৰি আপোনালোকৰ মাজত মই প্ৰচাৰ কৰিছোঁ তো গাইজ আজি দেৰি নকৰি আজি ভিডিঅ'টো আৰম্ভ কৰা আৰু চেনেলত যদি নতুনকৈ আহিছে মোৰ চেনেলটো পোনপ্ৰথমে ছাবস্ক্ৰাইব কৰি ল'ব যাতে এনেকুৱা ধৰণৰ খবৰ আপোনালোকে প্ৰথমবাৰৰ বাবে প্ৰথম প্ৰথমে আপোনালোকে লাভ কৰিব পাৰে তো গাইজ বলক আজি ভিডিঅ'টো আৰম্ভ কৰোঁ ন্যূনতম মজদুৰী কে হিচাপ চে কাম কৰতি হে তো ক্যা মানৱীয় দৃষ্টিকোণ চে কো দেখতে হুৱে উনকো জেছা কি মানৱীয় সদস্য নে প্ৰশ্ন কিয়া থা उस मानदेय बढ़ाने पर विचार करेंगे और करेंगे तो कब तक मैंने माननीय सदस्य ने माननीय नेता प्रतिपक्ष का जो प्रश्न है मैंने अपने उत्तर में स्पष्ट माननीय अधिष्ठाता महोदय कह दिया है क्योंकि ये मानदेय है इनको कोई ये वेतन नहीं दिया जाता ये मानदेय पे इनको रखा जाता है 11 माह के लिए 10 माह के लिए और इनको सरकार ये मानदेय देती है इसीलिए इनकी धनराशि को अभी वर्तमान में बढ़ाया जाना संभव नहीं ठीक है माननीय पंकज पटेल जी मनवर ये कॉन्ट्रेक्चुअल है ये मजदूरी में इसलिए नहीं आएगा क्योंकि उतने पीरियड तक ये सेवा नहीं करती और इसे कॉन्ट्रेक्चुअल है कॉन्ट्रैक्ट के आधार के ऊपर ये हो सकता है इसमें कोई दिक्कत नहीं है मनवर जी मंत्री जी लेकिन आप खुद प्राइमरी स्कूल में गए हो 10 बजे आती हैं वो भोजन बनाती हैं दोपहर तक भोजन बना के बच्चों को खिलाती हैं फिर बर्तन साफ करती हैं ये सही है कॉन्ट्रेक्चुअल है लेकिन समय तो न्यूनतम मजदूरी के हिसाब से उनका पड़ता है 8 घंटे से ज्यादा काम हो जाता है अगर आप उनको देखें तो मंत्रालय के माध्यम से गाइड भी होता है मंत्रालय के माध्यम से उनका हर एक चीज़ों की देख रेख रक्षा सुरक्षा की भी बात करती है और आने वाले समय में झारखंड प्रदेश की जो समस्याएं हैं निश्चित रूप से ये ध्यान में है और पहला प्रयास तो होगा कि जो भारत सरकार की योजना है उस योजना को नीचे तक धरातल तक पहुंचाना उस योजना का लाभ एक एक व्यक्ति को मिले जो अपेक्षित है जिनके लिए ये योजनाएँ तैयार की जाती है और साथ ही साथ राज्य सरकार से भी ये मेरा आग्रह होगा कि भारत सरकार की जो भी योजनाएं आ रही है महिला बाल विकास से संबंधित उस योजना का सरकार नीचे स्तर तक उसका सही ढंग से इम्प्लीमेंट करे ये हम आग्रह करेंगे आज के समय में अगर देखें तो अभी चूंकि बहुत ही महत्वपूर्ण डिपार्टमेंट है बहुत से महत्वपूर्ण योजनाएं चल रही है लेकिन राज्य के अंदर अगर हम देखें तो जो बाल विकास परियोजना पदाधिकारी CDPO की संख्या बहुत कम है जिसके माध्यम से हम हर प्रखंड तक अपनी योजना को ले जाते हैं तो सरकार से आग्रह होगा कि जो भी खाली पद है उसको सरकार भरे ताकि इस योजना का लाभ नीचे तक अच्छे ढंग से जा सके इसके साथ ही साथ राज्य में लगभग 1,000 से ज़्यादा
सेविका सहायिका का पद खाली है तो उसको भी राज्य सरकार अपने स्तर से जितना जल्दी हो सके भरे। और उसके साथ जो समस्याएं राज्य के अंदर है, ट्रैफिकिंग की समस्या है, आज हमारी बच्चियों को जो बाहर ले जाया जाता है, तो निश्चित तौर पे इसमें राज्य सरकार से मिलकर भारत सरकार का हमेशा से और आदरणीय प्रधानमंत्री जी का आप देखे होंगे 2014 से ही लगातार बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के माध्यम से महिलाओं को सुरक्षित करना, बेटियों को सुरक्षित करना, उसे आगे बढ़ाना, सशक्तिकरण के दिशा में आगे बढ़ाना, हर तरह से ये प्रधानमंत्री जी की सोच है और उसके अनुरूप काम भी कर रहे हैं। तो आज ये राज्य सरकार का दायित्व बनता है कि कैसे जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग है उसको रोके। तो निश्चित रूप से भारत सरकार हर तरह से सहयोग और मदद करने के लिए हमेशा तैयार है। राज्य सरकार तत्परता दिखाए, राज्य सरकार तत्पर होकर जहाँ कहीं भी आवश्यकता पड़े भारत सरकार से मदद की, तो निश्चित रूप से हर जगह हम लोग तैयार हैं। सिर्फ राज्य सरकार को तत्पर होना होगा कि तत्परता के साथ इस तरह के जो काम होते हैं कहीं ना कहीं उसमें लगातार बहुत दिनों से ये चला ही आ रहा है। और इस ভিডিওটো যদি ভাল লাগিছে কিবা যদি ইনফৰমেশ্যন লাভ কৰা বুলি ভাবিছে তেন্তে মোৰ চেনেলটো ছাবস্ক্রাইব কৰক আৰু মোৰ ভিডিঅ'সমূহ শ্বেয়াৰ কৰিবলৈ নাপাহৰিব। আজি ভিডিঅ'টো মই ইমানতে সমাপ্ত কৰিছোঁ আৰু ভাল ভাল ভিডিঅ' মই আপোনালোকৰ মাজত লৈ আনিবলৈ যত্ন কৰিম। তেতিয়ালৈকে চাই থাকিব নিউ ড্ৰিম ব্লগ মোৰ চেনেলটো।